गाइस हेलो वेलकम टू आवर न्यू अनदर ब्लॉग। आज आम जाऊँ पूरा बादलगिरी वाटरफॉल। आम जाइलु बंदखवन वाटरफॉल तो देखी एथर आम जाऊँ बादलगिरी वाटरफॉल। आ कांड बाबू देह खराब तो हाँ आपको गले बहुत बढ़िया बढ़िया व्यू देखा जीवो आ ये टिके अल्ट्रा लीजेंड लोक आउ बहुत मजा लगे। तो चलतु वीडियो कंटिन्यू करवा आमर ट्रैवल को। तो फ्रेंड्स मैंने बहुत मजा लगे पूरा जोरसोर जय बादलगिरी चलो। At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. सांगवाने मंजिल आहरी बहुत पाखे अच्छी मैप रे जमती देखला मैप रे पूरा अधा रास्ता देछि आहरी आगको अच्छी। आम पचारि पचारि आसिलु बाकी आम रास्ता पूरा मैप रे माने रास्ता माने हिसाब रे जदी जिबे माने ठीक अच्छी गोटे रास्ता एमती आसीबो माने से लेफ्ट को जीवा बतैते बाकी लेफ्ट रे जीवार नहीं पूरा सीधा सीधा एमती ऊपर को चढ़ी चढ़ी आसबार अच्छे आहरी ऊपर को अच्छी जीवा केउटी एंडिंग होची देखबा। ये बाबू आमर पूरा हीरो आ कौन आम सांग मैंने टिके आपको पहुँचा जाऊँ आपण मैंने रेडी थांतु नजारा देखा View. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. फ्रेंड्स मैंने देखो फाइनल आम बादलगिरी रे पहुँची गलु। आड़े है रास्ता अच्छे ये देखो सियाड़े रास्ता अच्छे रास्ता अच्छी आई बोधे शायद आमको बाइक रखिकी जाए पड़े कहीं आगको रास्ता ना तो चलो भीतर को ढुके स्लो गाड़ी भितर पशु पचार तो भाई ये बादलगिरी वाटरफॉल अच्छे ना तले गाड़ी को रखीदेवा हाँ भल भल ये रखी फ्रेंड्स मैंने देखी पारे से चुली फुली टाइप ये पिकनिक भी हुए पूरा आसिक आप पूरा पिकनिक मन पारे मस्त आगू चलो सियाड़े जा बादलगिरी वाटरफॉल अच्छे। तो फ्रेंड्स मैंने चलती जीवा बादलगिरी मैंने गोटे जिन देखी जाए आस पूरा पत्थर मैंने डेंजर अच्छी जदि गोड़ फिसलिला आपन 12 बाजी हॉस्पिटल पड़े तो भी केयरफुल से हिसाब रे आसीबो कोइ दे मु भी एक्साइटमेंट होची तो मु भी एक्साइटमेंट कंट्रोल कर देली। आवाज तो सुना होची पानी रा आवाज घस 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 होची जन्ह रे जन्ह तो सूर्य पड़ी जन्ह देखा ना जन्ह मन पड़ी टेंशन नहीं आठर का तो जन्ह को लेके आसिया रास्ता मस्त बना है ओ देखी पका इटा माने बाउंड्री टाइप दिया है जी माने रास्ता बहुत डेंजर अच्छी पूरा देखी जाए आसो तो जमती सब भावे ना माने कथा लगले भी कौन है तो छाड़ तो जमती सब भावे ना माने गाड़ी कोठी रखिवा कहिना जमती किए नहीं पारे एमती जगह रखिवो हेले आपण माने शायद एठी गाड़ी रखी देबा हेले केही नहीं भी पारे थोड़े हम जतरा न पे एटा कहां चप्पल सानो के लेके जाई थिबा खाली पाता स्लिप होतो
मंदिर फंदिर नहीं तो आग आड़े चप्पल खोलिकी ना जाइछन आम ये ठीक रास्ता रे आसुछु तो मु देखी गोटे माने भल थिला जगह ये तो पूरा तले अच्छी चल तो चल जना पड़ला जना पड़ला सामान देखो केमती रास्ता अच्छे बहुत देखी चांकी जीवे पूरा बी केयरफुली हाँ मो बापा जमी देखा गले तो देखु थे केमती रास्ता अच्छी बहुत ध्यान से जीवे एडी बेरे रास्ता भी एमती अच्छी देखो माने मुश्किल कौन अच्छी बहुत डेंजर टाइप अच्छे एडी देखो केमती रास्ता अच्छी एडा पूरा आराम रे ओली गोटे कथा कहूँ ये जेमे भी आसवे ना पूरा देखी जाइए आसवे बहुत ये वाला रास्ता है वाह और नजारा अच्छी सांग मैंने ओल्हे अच्छी किसी ना एटा आम तले ओल्हेकी देखु आपण देखापी तले ओल्हेकी देखु केमती अच्छी कहीकिना एटा आमर सा बाबू वाह रास्ता सांग मैंने देखिबार तो केमती अच्छे आपण मैंने देखी चाहिए ओल्हेबे पूरा वाह फ्रेंड्स माने जो ऊपर आम तलकू पूरा लेफ्ट माने एमती बादलगिरी एमती चढ़ी आसबे इे गोटे अच्छी इे गोटे पूरा तलकू जो आसिलु आउ आम तलकू गलुनी सियाड़े रास्ता अच्छी जब आम गलुनी चढ़ापे बहुत आमको मुश्किल लगे आम से ऊपर आड़े टी मजा नेबू तो पूरा तलकू जाकि सेतकी पर्यंत जापारे तापर यू आसिक एमती यही भाया वाटरफॉलटा अच्छी देखते पूरा मस्त नजारा अच्छे चलो अब ऊपर को जा ऊपर वाटरफॉल तो फ्रेंड्स मैंने देखिए तो सियाड़े है पूरा तलकू जापे आड़े मझीरे गोटे भी एमती तलकू जावाई अच्छे है मझीरे ये जी आ सियाड़े गोटे तलकू जावाई अच्छी आम है पूरा टॉप ऊपर को जाऊँ तो फ्रेंड्स मैंने देखी पारे ये आम माने टे नास्ता आनीचु पूरा चली चली आम पूरा थकी गलु बोले यहाँ खावाई आनीचु ये देखी पारे आ सा बाबू आम रेडी फेडी कहते खाई खुआ कि पूरा गाधेब ये वाह हेटी तो आहरी गजब जगह अच्छे रेडी सानू आसे
ପଥର ଅଛି ପୁରା। ରହିଯା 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 ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ এইভাবে আমি এনজয় করছি। আরো মোটে গাড়ি রে नीचे कहो पूरे जाऊँ और कैसे आओ मांगे बुढ़ी दोला बादलगिरी वाटरफॉल एक नंबर अच्छी आ सांगवाने गोटे जिनिस कहूँ एडी जेतले आसीबे ना पूरा सावधान रे ही आसीबे पूरा फुल सावधान न आसीले मो भली आसी मोरे जानि छ हां ये मजा करती लेकिन सीरियसली मु कहूँ एडी जब बादलगिरी वाटरफॉल आसीबे पूरा सावधान रे पूरा माने रास्ता भी अच्छी ऊपर जो आसबाटा बहुत डेंजर टाइप पूरा सावधान आसीबे हैला केंतु वाटरफॉल अच्छी पूरा खतरा टाइप रा बाबू पूरा गाधे मारी आज तो बेसी एक्साइटमेंट अच्छे आम सा बाबू लगिगला एवं आम गाधौଛୁ बादलगिरी वाटरफॉल पूरा खतरा लगला ये आम बाबू पूरा एक्साइटमेंट पूरा डांस करूचन आ पूरा एक नंबर अच्छे आपण मैंने जिते भी बुलिया आसबे पूरा सावधान रे आसबे कारण एडी चला पथ माने नॉर्मली नहीं बहुत पूरा टेपर अच्छी माने बहुत डेंजर टाइप रो अच्छी तो देखी चाहिए आसबे पूरा डायरेक्ट ढलान टाइप रो तो टाटा बाय बाय नेक्स्ट ब्लॉग रे देखा बा।